हेलो दोस्तों, वेलकम टू माने क्लासेस। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स जो कि हमारा पार्ट 2 होने वाला है फॉर द मंथ ऑफ जनवरी, फरवरी एंड मार्च। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को हम लोग शुरुआत करते हैं। दोस्तों वीडियो के अंत में मैंने एक टेस्ट भी लगा रखा है, तो आपको उस टेस्ट को भी देना है वीडियो खत्म होने के बाद, ताकि आपको पता चले कितने क्वेश्चन आपको याद हुए हैं और कितने आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है। तो देखिए दोस्तों, हम लोग यहाँ से वीडियो को यहाँ से शुरुआत करते हैं। देखिए फर्स्ट है, हु इज अपॉइंटेड एज एमडी एंड सीईओ ऑफ द सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो देखिए दोस्तों, इस सवाल का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मातम वेंकट राव। इनको क्या किया गया है, अपॉइंट किया गया है एज एमडी एंड सीईओ ऑफ द सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस यानी कि सीबीडीटी। तो देखिए दोस्तों, सीबीडीटी की जो चेयरमैन है किनको बनाया गया है, प्रमोद चंद्र मोदी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये सारे के सारे अपॉइंटमेंट्स दोस्तों आपके आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले, तो इस वीडियो को आपको अंत तक जरूर देखना है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज एडिशनल चार्ज ऑफ डीजी ऑफ सीआरपीएफ। सीआरपीएफ यानी कि दोस्तों सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसकी स्थापना कब की गई थी, 1939 में इसकी स्थापना की गई थी। और डीजी किनको बनाया है, कुलदीप सिंह, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। कुलदीप सिंह जी को क्या किया गया है, सीआरपीएफ के एडिशनल डीजी के चार्ज में बनाया गया है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंडियाज हाई कमिश्नर टू ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है आपके एग्जाम के लिए। तो इंडिया के जो हाई कमिश्नर है टू ऑस्ट्रेलिया वो कौन है, मनप्रीत ओरा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की जो कैपिटल है क्या है, कैनबेरा। और ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है, स्कॉट मॉरिसन, यहाँ के कौन है दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर है। अगला क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ एआईबीए चैंपियन एंड वेटरन्स कमिटी। तो देखिए दोस्तों, ऑल इन एआईबीए मींस दोस्तों इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन। तो इनके जो चेयरपर्सन है किसको बनाया गया है, मेरी कॉम को बनाया गया है। दोस्तों मेरी कॉम यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सुशील चंद्र, ऑप्शन नंबर से दोस्तों 24 नंबर के इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया, ये कौन है दोस्तों, सुशील चंद्र। कितने नंबर के है, 24 नंबर के। ये भी आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आपको इसको भी याद करना है दोस्तों, ठीक है। और मेरी कॉम कौन से स्टेट से बिलोंग करती है, तो दोस्तों आपको याद रखना ये मणिपुर से क्या करती है, बिलोंग करती है मेरी कॉम। तो इनको बनाया गया है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की चेयरपर्सन। अगला क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ एशिया पैसिफिक रूरल एंड एग्रीकल्चर क्रेडिट एसोसिएशन, APRACA। तो देखिए दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गोविंद रजरू चिंताला। देखिए दोस्तों, विश्वभूषण हरिचंदन ये कहाँ के गवर्नर है, ये आंध्र प्रदेश के गवर्नर, आपको ये भी याद रखना है। थावर चंद गहलोत ये भी क्या है, कर्नाटका के क्या है दोस्तों, इनको अपॉइंट किया गया है गवर्नर। तो आपको ये भी पॉइंट यहाँ पर याद करना है। अजय त्यागी कहाँ के दोस्तों, ये सेबी के चेयरपर्सन है, कौन, अजय त्यागी। ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज अपॉइंटेड एज ब्रांड एम्बेसडर ऑफ ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। तो देखिए दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए, क्रिकेटर रोहित शर्मा को अपॉइंट किया गया है ब्रांड एम्बेसडर ऑफ ग्लेनमार्क। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। हु इज इलेक्टेड एज प्रेसिडेंट ऑफ द इंटरनेशनल ओलंपिक कमिटी। देखिए दोस्तों, इनको रीअपॉइंट किया गया है, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए थॉमस बैक बिल्कुल आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द पैनल ऑफ द एक्सटर्नल ऑडिटर ऑफ द यूनाइटेड नेशन। तो देखिए दोस्तों, इंडिया के जो CAG है, कॉम्प्ट्रोन एंड ऑडिटर जनरल, इनको बनाया गया दोस्तों GC मुर्मू जो है, इनको बनाया गया है चेयरमैन ऑफ द पैनल ऑफ द एक्सटर्नल ऑडिटर्स ऑफ द यूनाइटेड नेशन। और CAG दोस्तों कौन से आर्टिकल के तहत होता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, तो 148 जो कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल है, इसमें क्या दोस्तों इनको मेंशन किया गया है CAG को, यानी कि कॉम्प्ट्रोन एंड ऑडिटर जनरल। ओके, अगला क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए, के वेणुगोपाल दोस्तों, ये क्या है, भारत के अटॉर्नी जनरल है, ये भी आपको याद करना है। और अटॉर्नी जनरल कौन से आर्टिकल में आता है दोस्तों, आर्टिकल 76 में आता है अटॉर्नी जनरल। तो के वेणुगोपाल अटॉर्नी जनरल है। GC मुर्मू दोस्तों आपको CAG यानी कि कॉम्प्ट्रोन एंड ऑडिटर जनरल, यहाँ पर आपको याद करना है। अगला क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको ये इसको एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है। हु इज अपॉइंटेड एज डायरेक्टर जनरल ऑफ इंटरनेशनल सोलर अलायंस, यानी कि ISA। तो देखिए दोस्तों, ISA के जो DG है, डायरेक्टर जनरल, किनको बनाया गया है, ऑप्शन नंबर सी, अजय माथुर। वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, आपको ये
याद करना पड़ेगा। नेक्स्ट है ऑप्शन नंबर ए दोस्तों, राधा कृष्ण माथुर। ये आपको सभी को पता होना चाहिए, ये कहाँ के। देखिए दोस्तों, राधा कृष्ण माथुर क्या है, लद्दाख के एलजी यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर है, कहाँ के, लद्दाख के। तो राधा कृष्ण माथुर ऑप्शन नंबर आपको याद करना है। और आईएसए के यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अगर आपसे पूछा जाए डीजी कौन है, तो अजय माथुर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पर है दोस्तों, गुरुग्राम, ये भी आपको याद करना है। तो आईएसए का आपसे हेडक्वार्टर भी पूछा जा सकता है, वो कहाँ पर है दोस्तों, गुरुग्राम। ये कहाँ पर है, हरियाणा के अंदर है। तो ये सारे एडिशनल पॉइंट भी दोस्तों आपको याद करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हु इज डायरेक्टर जनरल ऑफ द नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। तो देखिए दोस्तों, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के जो डायरेक्टर जनरल है वो कौन है, M.A. गणपति, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, कुलदीप सिंह, अभी हम लोग ने इसी वीडियो में देखा, फर्स्ट क्वेश्चन था, कुलदीप सिंह जी को क्या करना है दोस्तों, सीआरपीएफ का क्या करना है, डीजी बनाया गया है। और सीआरपीएफ की जो स्थापना थी कौन से साल में की गई थी, 1939 में इसकी स्थापना की गई। और नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की दोस्तों स्थापना कब की गई थी, 22 सितंबर 1986 में इसकी क्या गई थी, स्थापना की गई थी। आपको ये भी क्या करना है दोस्तों, याद करना है। ईयर आपसे पूछा जा सकता है, डेट इतना इंपॉर्टेंट नहीं, तो आपको 1986 ये साल आपको याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द ब्रांड एम्बेसडर फॉर न्यू ग्रोथ क्रेडिट प्राइवेट लिमिटेड। तो देखिए दोस्तों, इसका आपका सही आंसर हो जाएगा अजिंक्य रहाणे, इनको अपॉइंट किया गया है एज द ब्रांड एम्बेसडर फॉर द न्यू ग्रोथ क्रेडिट प्राइवेट लिमिटेड। नेक्स्ट है, हु इज द फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ तंजानिया। तो तंजानिया कौन से कॉन्टिनेंट में आता है दोस्तों, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आता है। और इनकी जो फर्स्ट महिला प्रेसिडेंट है कौन है, सामिया हसन। तो देखिए दोस्तों, सामिया हसन आपको याद करना है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट है, हु इज अपॉइंटेड एज चेयरमैन ऑफ द एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, यानी कि AAI। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो चेयरमैन है दोस्तों कौन है, संजीव कुमार। आपको याद रखना है ये कौन है, इनके चेयरमैन है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के। अगला क्वेश्चन, हु इज द चेयरमैन एंड MD ऑफ फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। तो अतीश चंद्र, इनको सीधा आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, हु इज द चेयरमैन ऑफ एंड MD ऑफ द फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों अतीश चंद्र, इनको बनाया गया है चेयरमैन ऑफ FCI यानी कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। हु इज अपॉइंटेड एज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया, यानी कि इसका आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा, सौरभ गार्ग। इनको CEO बनाया गया है, कहाँ का, UIDA यानी कि यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया का। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सौरभ गार्ग। अगला क्वेश्चन, न्यूली अपॉइंटेड MD एंड CEO ऑफ महिंद्रा एंड महिंद्रा इज अनिश शाह। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा के जो नए MD एंड CEO कौन है दोस्तों, अनिश शाह। अगले क्वेश्चन देखते हैं, हु इज अपॉइंटेड एज द बोर्ड मेंबर ऑफ द प्रोफेशनल गोल्फ टूर ऑफ इंडिया, PGTA। प्रोफेशनल गोल्फ टूर ऑफ इंडिया के जो मेंबर है दोस्तों कौन बनाए गए, कपिल देव। कपिल देव कौन दोस्तों, एक भारत के कप्तान रह चुके हैं। 1983 का वर्ल्ड कप आप सभी को पता होगा, जो भारत ने जीता था, तभी क्या थे, भारतीय टीम के कप्तान थे 1983 के वर्ल्ड कप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज अपॉइंटेड एज प्रेसिडेंट ऑफ एशियन क्रिकेट काउंसिल। तो एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो दोस्तों प्रेसिडेंट है किनको बनाया गया है, जय शाह को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज अपॉइंटेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया। तो देखिए दोस्तों, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो प्रेसिडेंट है किनको बनाया गया है, अजय सिंह जी को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन, हु इज इंडियाज यंगेस्ट फीमेल पायलट। ये इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों आप सभी के लिए। तो इंडिया की सबसे यंगेस्ट फीमेल पायलट कौन है, आयशा अजीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज करंटली MD ऑफ गूगल क्लाउड्स बिजनेस इन इंडिया। तो विक्रम सिंह बेदी दोस्तों क्या है, करंटली गूगल क्लाउड्स के बिजनेस इन इंडिया के क्या है, मैनेजिंग डायरेक्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज यूनाइटेड नेशंस क्लाइमेट एनवॉय। तो देखिए दोस्तों, माइकल ब्लूमबर्ग, ये क्या है, करंटली क्या है, अपॉइंटेड, इनको अपॉइंट किया गया है एज ए क्लाइमेट एनवॉय इन यूनाइटेड नेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द फर्स्ट फीमेल डायरेक्टर जनरल ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी एग्जाम्स में। तो देखिए दोस्तों, नागोजी इंकोजी इवेला, इनको अपॉइंट किया गया है और ये फर्स्ट महिला है। कौन से कंट्री से बिलोंग करती है, नाइजीरिया से बिलोंग करती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 1 जनवरी 1995 को स्थापना की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, जिनीवा स्विट्जरलैंड में इसका क्या है दोस्तों, हेडक्वार्टर है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज न्यूली अपॉइंटेड प्राइम मिनिस्टर ऑफ इटली। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। इटली के नए प्राइम मिनिस्टर कौन है, मारियो द्रागी। और इटली की जो कैपिटल है वो क्या हो जाएगी, इटली कैपिटल हो जाएगी दोस्तों रोम।
और रोम में क्या है, फाव का क्या है हेडक्वार्टर है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसका क्या है हेडक्वार्टर कहां पर है दोस्तों, रोम इटली के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हु इज अपॉइंटेड एज चीफ जस्टिस ऑफ मणिपुर हाईकोर्ट। तो मणिपुर हाईकोर्ट के दोस्तों जो चीफ जस्टिस है किनको बनाया गया है, P.V. संजय कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन हु इज अपॉइंटेड एज द चीफ प्रोसिक्यूटर ऑफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके सभी एग्जाम्स के लिए आने वाले। तो देखिए दोस्तों करीम खान, ये कहां से होल्ड करते हैं दोस्तों, ये यूके से बिलोंग करते हैं और इनको क्या बनाया गया है, चीफ प्रोसिक्यूटर ऑफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट यानी कि ICC। तो ये भी आपको इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसको आपको याद करना है, सीधा पेपर में पूछ सकता है। देखिए ये क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28 रिपीट हुआ है। हु इज डायरेक्टर जनरल ऑफ इंटरनेशनल सोलर अलायंसेस, अजय माथुर। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों कहाँ पर है, गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है। और आपको याद करना है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों इसको फाउंड कौन से साल में किया गया था, 2015 में इसकी स्थापना की गई थी, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हु इज अपॉइंटेड एज एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी ऑफ द यूनाइटेड नेशंस कैपिटल डेवलपमेंट फंड यानी कि UNCDF। तो देखिए दोस्तों प्रीति सिन्हा को बनाया गया है एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी ऑफ UNCDF। नेक्स्ट क्वेश्चन हु इज न्यूली अपॉइंटेड डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बाय असम गवर्नमेंट। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, धिंग एक्सप्रेस इनको ही कहा जाता है, ये भी आपको याद करना है। किसको, धिंग एक्सप्रेस जो दोस्तों क्या हिमा दास को कहा जाता है। और इनका संबंध कौन से खेल से है, ये क्या है दोस्तों, एक एथलीट है, ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो धिंग एक्सप्रेस किसको कहते हैं, हिमा दास को, और इन्हीं को बनाया गया है, अपॉइंट किया गया है डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बाय असम गवर्नमेंट। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है स्टेट कौन सा है, तो स्टेट भी आपको पता होना चाहिए, असम है। अगला क्वेश्चन हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरपर्सन ऑफ द यूनाइटेड नेशंस एडवाइजरी कमिटी ऑफ द ह्यूमन राइट्स काउंसिल। तो देखिए दोस्तों ह्यूमन राइट काउंसिल के जो चेयरपर्सन है किनको बनाया गया था, अजय मल्होत्रा। सीधा आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको इसको याद करने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये भी आपके सभी एग्जाम में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट होने वाला है। हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द नेशनल कमीशन फॉर द शेड्यूल कास्ट। तो देखिए दोस्तों NCSC इसके जो अपॉइंट किए गए चेयरमैन वो कौन है दोस्तों, विजय सांपला। आपको सीधा पेपर में पूछा जा सकता है, तो ये नाम आपको पता होना चाहिए, विजय सांपला, NCSC यानी कि नेशनल कमीशन फॉर शेड्यूल कास्ट। अगला क्वेश्चन हु इज अपॉइंटेड एज द मैनेजिंग डायरेक्टर जनरल ऑफ एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो देखिए दोस्तों एशियन डेवलपमेंट बैंक आपको सबको पता होना चाहिए, 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। मनीला में क्या इसका हेडक्वार्टर है, मनीला कहां पर है दोस्तों, फिलीपाइंस में यहाँ पर इसका। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है दोस्तों, ADB के मसाटसुगु असाकावा, ये क्या है दोस्तों यहाँ के प्रेसिडेंट है ADB के। तो आपको ये पॉइंट भी याद करना है दोस्तों, 1966 मनीला में इसका हेडक्वार्टर है और मसाटसुगु असाकावा क्या है यहाँ के प्रेसिडेंट है एशियन डेवलपमेंट बैंक के। अगला क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट होना है दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ द टेबल टेनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया। तो टेबल टेनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया के दोस्तों जो प्रेसिडेंट है किनको अपॉइंट किया गया है, दुष्यंत चौटाला को। और टेबल टेनिस से भारत की जो एक खिलाड़ी है इनको संबंध आपको पता होना चाहिए, मनिका बत्रा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आपको एग्जाम में सीधा पूछा जा सकता है मनिका बत्रा का संबंध कौन से खेल से है, तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए इनका संबंध टेबल टेनिस से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सभी एग्जाम्स के लिए। हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। तो देखिए दोस्तों सोमा मंडल, इनको क्या गया दोस्तों अपॉइंट किया गया है चेयरमैन ऑफ द स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। अगर दोस्तों हम लोग स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की बात करें तो इसकी स्थापना, देखिए दोस्तों इसकी स्थापना 1954 में इसकी स्थापना की गई थी। कहाँ पर, सेल यानी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, इसकी स्थापना 1954 में की गई थी। और सोमा मंडल इसकी दोस्तों फर्स्ट फीमेल चेयरमैन, आपको ये पॉइंट याद करना है। अगला क्वेश्चन हु इज चेयरमैन एंड CEO ऑफ रेलवे बोर्ड। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम्स के लिए दोस्तों। तो सुनीत शर्मा को बनाया गया है चेयरमैन एंड CEO ऑफ द रेलवे बोर्ड। सबसे पहले कौन थे दोस्तों, तो VK यादव यहाँ के क्या थे, चेयरमैन एंड CEO थे। अभी कौन है, सुनीत शर्मा, इनको अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगा, हु इज अपॉइंटेड एज द चीफ जस्टिस ऑफ द कॉमन हाई कोर्ट ऑफ यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख। तो पंकज मित्तल जो दोस्तों क्या है, इनको अपॉइंट किया गया है चीफ जस्टिस फॉर द हाई कोर्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ ऑल इंडिया चेस फेडरेशन।
तो संजय कपूर को बनाया गया है प्रेसिडेंट ऑफ ऑल इंडिया चेस फेडरेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हु इज फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर ऑफ एस्टोनिया। ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। काजा कलास, ये क्या है दोस्तों, इनको बनाया गया है। शी इज द फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर ऑफ एस्टोनिया, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज द इंडियाज नेक्स्ट एम्बेसडर टू एशियन, यानी कि एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस, तो सेक्रेटेरिएट, तो कौन है दोस्तों, जयंत खोब्रागडे। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आपको याद करना है जयंत खोब्रागडे, इनको क्या कहना है दोस्तों, इंडिया का नेक्स्ट एम्बेसडर बनाया गया एशियान में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द एमडी ऑफ LIC, यानी कि लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, सिद्धार्थ मोहंती, इनको बनाया गया है दोस्तों MD, यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ LIC। LIC की स्थापना दोस्तों आपको सबको पता होनी चाहिए, 1 सितंबर 1956 में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द ट्रस्ट विच मैनेजेस सोमनाथ टेम्पल इन गुजरात। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए सोमनाथ टेम्पल दोस्तों कहाँ पर है, गुजरात में है, और इनके ये जो ट्रस्ट है इसके चेयरमैन किनको बनाया गया है, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, इनको बनाया गया है चेयरमैन कहाँ का, सोमनाथ टेम्पल ट्रस्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द UN ह्यूमन राइट्स काउंसिल प्रेसिडेंट फॉर 2021। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम्स के लिए, नाजत खान, इनको बनाया गया दोस्तों प्रेसिडेंट एज द ह्यूमन राइट्स काउंसिल प्रेसिडेंट फॉर द 2021। यहाँ पर देखिए दोस्तों कुछ हाईकोर्ट से और उनके जो चीफ जस्टिस अपॉइंट किए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है आप सभी के लिए, तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। चीफ जस्टिस ऑफ आंध्र प्रदेश कौन है दोस्तों, अरूप कुमार गोस्वामी, इनका अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट है चीफ जस्टिस ऑफ तेलंगाना हाईकोर्ट, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो चीफ जस्टिस ऑफ तेलंगाना हाईकोर्ट कौन है दोस्तों, हिमा कोहली। और तेलंगाना के बारे में आपको एक चीज पता होनी चाहिए, 2 जून 2014 को इसकी क्या गया, तो इसको सेपरेट किया गया था फ्रॉम द स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश। और चीफ जस्टिस ऑफ गुवाहाटी हाईकोर्ट कौन है दोस्तों, सुधांशु धूलिया। तो ये सभी पॉइंट्स आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसमें से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ द ब्रिटिश एकेडमी ऑफ फिल्म एंड टेलीविजन आर्ट्स, यानी कि बाफ्टा। तो इसके जो एम्बेसडर है दोस्तों कौन है, AR रहमान जी को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ फेडरेशन ऑफ इंडियन चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, यानी कि फिक्की। तो देखिए दोस्तों फिक्की के जो प्रेसिडेंट है किनको बनाया गया है, उदय शंकर जी, इनको बनाया गया दोस्तों फिक्की के प्रेसिडेंट। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ नेशनल हाईवेज अथॉरिटी ऑफ इंडिया, यानी कि NHAI, इनके जो चेयरमैन है कौन है दोस्तों, सुखबीर सिंह संधू, इनको बनाया गया दोस्तों NHAI के क्या है, ये चेयरमैन है। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम लोग ने सारे के क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं। इसके बाद आपका मैं छोटा सा टेस्ट लेने वाला हूँ, ताकि आपको पता चले आपको कितने क्वेश्चंस याद हुए हैं, और यहाँ से आपका रिवीजन पार्ट क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए यहाँ से दोस्तों टेस्ट को हम लोग शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्या है टेस्ट में, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। संजीव कुमार आपका दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो चेयरपर्सन है कौन है दोस्तों, संजीव कुमार। नेक्स्ट है, हु इज डायरेक्टर जनरल ऑफ इंटरनेशनल सोलर अलायंस। तो यहाँ का दोस्तों आपका पता होना चाहिए, अजय माथुर जी, इनको अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट है, हु इज अपॉइंटेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ द टेबल टेनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया। तो देखिए दोस्तों टेबल टेनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया की, तो देखिए दोस्तों प्रेसिडेंट जो टेबल टेनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया किनको बनाया गया है, दुष्यंत चौटाला जी, इनको बनाया गया है। तो ये भी आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। तो देखिए दोस्तों सोमा मंडल, इनको बनाया गया है चेयरमैन कहाँ का, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द फर्स्ट डायरेक्टर जनरल ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, नागोजी इंकोजी इवेला। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आपको एग्जाम में पूछा जाएगा ये क्वेश्चन, तो आपको पता होना चाहिए। नागोजी इंकोजी इवेला, नाइजीरिया से ये बिलोंग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज डायरेक्टर जनरल ऑफ द नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। तो MA गणपति, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के क्या हो जाएंगे, डायरेक्टर जनरल हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द नेशनल कमीशन फॉर द शेड्यूल कास्ट। तो देखिए दोस्तों विजय सांपला, विजय सांपला क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो इनको ही बनाया गया है चेयरमैन ऑफ द NCSC, यानी कि नेशनल कमीशन फॉर द शेड्यूल कास्ट। हु इज, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज चेयरमैन एंड CEO ऑफ द रेलवे बोर्ड। तो सुनीत शर्मा, इनको बनाया गया दोस्तों CEO एंड चेयरमैन ऑफ द रेलवे बोर्ड।
ये आपका यहाँ याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द ट्रस्ट विच मैनेजेस सोमनाथ टेम्पल इन गुजरात। हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, इनको बनाया गया है चेयरमैन ऑफ द सोमनाथ टेम्पल ट्रस्ट। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हु इज अपॉइंटेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ फेडरेशन ऑफ इंडियन चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, यानी कि फिक्की। तो देखिए दोस्तों, आपको पता होना चाहिए फिक्की के जो चेयर प्रेसिडेंट है कौन है दोस्तों, उदय शंकर, ये यहाँ के क्या है, प्रेसिडेंट है। और लास्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों आज का, हु इज अपॉइंटेड एज द यूनाइटेड नेशंस क्लाइमेट एनवॉय। तो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों माइकल ब्लूमबर्ग। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये वीडियो कंप्लीट हो जाते हैं आपके सारे के जो इंपॉर्टेंट जो भी अपॉइंटमेंट्स थे जनवरी फरवरी मार्च मंथ के 2021 में, इस वीडियो में मैंने दोस्तों कंप्लीट कर दिए। इससे बाहर आपके एग्जाम में कुछ भी नहीं आ सकता। तो इस वीडियो को आपको दोस्तों अगर याद नहीं हुआ तो 102 बार जरूर देख लेना है, और इसके बाहर आपको एग्जाम में कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी मेहनत, मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि मैं आने वाले समय में ऐसे वीडियोस जब भी मैं मेरे चैनल पे अपलोड करूं, आपके पास ऐसे वीडियोस जरूर पहुंचे। ठीक है दोस्तों, थैंक यू एंड कीप सपोर्टिंग।